हेलो कॉमन चीज़ है, ठीक है। सेकंड आपका सोल्डरिंग आयरन। सोल्डरिंग आयरन इसमें आपको वायर मिलेगी, साथ में प्लग गमती होती है। डायरेक्ट जब सोल्डरिंग करते हैं तो लगते हैं, पहले हम क्या करते हैं, वहाँ पर प्लग लगाते हैं, उसके बाद हम जो वायर लगाने वाली और गर्म गर्म के साथ लगा देंगे तो चले वो इसे कनेक्ट करेंगे। ग्रेविटी को आपको पता चलेगा। जब हम किसी को हार्डवेयर पर काम करेंगे तो फर्स्ट हमारी प्रोसेस होनी चाहिए कि हमें पूरे हाथ से नहीं काम करना है। तो यूज द ग्लव, ठीक है, करेगा वायर। नॉर्मली वायर में इसलिए आर यूज होती है, जो आपकी लैंप या वैन जो आपकी लैंप वैन एंड जो भी होगा आपका उसको कनेक्टिविटी लेने करेंगे हम वायर जो प्रोसेसर से वायर का यूज करेंगे, ठीक है। होते आपके 45 ठीक है। बाकी तो मार्केट में बहुत सारे मिलते हैं, ठीक है। फिर थोड़ा हार्डवेयर आपको पता होना चाहिए पार्ट का कैसे काम करता है, ठीक है। अब आपको ये नहीं ये क्या चीज़ है ये पता नहीं, ये नहीं बोलोगे आप, है ना, ये क्या है पता है आपको, ठीक है। काम करना नहीं बताया तो अलग बात है, बट उससे क्या पार्ट आपके सामने रखी कर आपको पता होना चाहिए। आपको रजिस्टर मिलता है आपका तो मल्टीमीटर साइंस वाले कौन से स्टूडेंट साइंस वाले आपने यूज किया होगा फिजिक्स मेजर। अब तो पता नहीं पहले जो ईएस वाई होते तो टेक्नियस में जो इलेक्ट्रिसिटी का पार्ट था उसमें जो है डिजिटल मल्टीमीटर का यूज था। और ट्रांसफार्मर वो तो लगभग होता है कि रेजिस्टेंस वगैरह उससे तीसरे में कितने वोल्टेज या कितने ज़्यादा तो उससे मेजर करें, ठीक है। ये मैनुअल आपकी होती है, इसमें आपको की एनालाइज किया होता है कि कैसे वर्क करेगा। ये आपके कोड जिसमें पोस्ट कार्ड होता है हमारे पास, तो पोस्ट कार्ड में कैसे हमने एरर्स को आइडेंटिफाई करना, वो हम जो एरर्स के पोस्ट कार्ड में जो एरर आएगा उसके थ्रू हम आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, अच्छा ये RJ45 है।